एकदम साइलेंट हो गया बाइक अभी, एकदम साइलेंट। बट गर्म होने के बाद ही आवाज़ आता है। तो अभी फॉल्ट आपको पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। गाड़ी जब गर्म होती है ना, हाँ, ऐसे लोगों के कारण हमारा महाराष्ट्र का जितना भी टूरिज्म स्पॉट है, वाटरफॉल, डैम, लेक, XYZ जो भी है, फॉरेस्ट, ये सब बंद हो जाते। कैसे लग रहा है बैकग्राउंड म्यूजिक? 2 दिन से हम लोग परेशान है। 6th फ्लोर पे काम चल रहा है और कंटिन्यू आवाज़ आ रहा है। सो आज का व्लॉग जो मैं बना रहा हूँ वो है हमारे सब्सक्राइबर, जो प्यारे सब्सक्राइबर्स है उनके डिमांड पे। बहुत जनों ने मुझे पूछा था कि लॉन्ग राइड पे आप जाके आने के बाद आपका सिम्बा सुजुकी बगमैन जो है वो कितना कॉस्ट करता है, सर्विस पे कितना खर्चा आता है उसके ऊपर, उसका कितना काम आता है, उसमें कितना मतलब प्रॉब्लम्स आते हैं, ये सब चीज़ के ऊपर एक डिटेल वीडियो बनाओ। तो हेलो एंड वेलकम बैक टू द चैनल। मैं हूँ रोहन और आप सबका स्वागत है द राइड ऑफ ड्रीम्स चैनल पे। तो आज का व्लॉग रहेगा हमारा सर्विसिंग का। ऑलमोस्ट 40,000 किलोमीटर्स होने आए हैं, बट आई थिंक सो 39,000 क्रॉस हुए हैं। बट इसके बाद का जो सर्विस रहेगा वो बड़ा सर्विस रहेगा। बट ये सर्विस में मैं क्या क्या करने वाला हूँ और मुझे राइड के टाइम क्या क्या प्रॉब्लम फेस करने पड़े, ये सब मैं आपको बताने वाला हूँ। पहले मैं आपको सॉरी बोल रहा हूँ ये जो बैकग्राउंड नॉइज़ आपको आ रहा है उसके कारण, बट थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे हम लोग। तो निकलते हैं बाइक पे। बारिश का टाइम है तो मोटो व्लॉगिंग ज़्यादा होगा नहीं, जो भी होगा मैं फटाफट आपको बता देता हूँ। सिमी मिलने वाला है तो सिमी को पिकअप करते हैं और मनीष के पास जाते हैं। मनीष ने 4 बजे हम लोग को बुलाया है। इट्स ऑलरेडी 3:35, तो जल्दी निकलते हैं मनीष भाई के वर्कशॉप पे। और सिमी क्या बोल रहे भाई? आफ्टर लॉन्ग टाइम। चलो मनीष भाई बुला रहे हैं आफ्टर लॉन्ग टाइम। उनका भी अपॉइंटमेंट मिल रहा है आफ्टर 2 वीक। अरे 2 हफ्ते के बाद उसका अपॉइंटमेंट मिल रहा है, सोच। बिजी नहीं? अरे बिजी नहीं, बारिश में जो फ्लडिंग हुआ ना अपने इधर, उसमें सब बाइक और स्कूटर आए थे। बोला रोहन भाई मैं ये पहले ये काम खत्म कर लेता हूँ और फिर आपको बुला रहा हूँ। उसके चक्कर में 600 किलोमीटर एक्स्ट्रा हो गया अपना। ओके, मनीष के वर्कशॉप पे पहुंच गए। मनीष अभी मस्त ट्रायल मार के आया है। मनीष भाई क्या हाल है? बहुत बढ़िया। ट्रायल मार के आया, क्या बोलते हैं, क्या सीन है ट्रायल? गाड़ी सर्विस वगैरह रिलेटेड है काम। प्रॉब्लम क्या लग रहा है? प्रॉब्लम ज़्यादा कुछ नहीं, सर्विस वगैरह नॉर्मल वही सब क्या है, टैपिड वगैरह आवाज़ टैपेट का आवेज कर रहा है वो सेटिंग। हाँ वो सब करना है। बाकी कुछ प्रॉब्लम नहीं बाकी ना? कुछ सस्पेंशन हार्ड हो गया ना पीछे का? और वहाँ थोड़ा हार्ड हुआ है, बारिश के और बदलते हैं। बदलते बारिश का। चलो चालू करते हैं। सो प्रॉब्लम ऐसा हुआ था केदारनाथ राइड पे। 1 मिनट में लाइट में आता हूँ। केदारनाथ राइड पे जब मैं ट्रैवल कर रहा था तो टैपेड का आवाज़ आना चालू हो गया था। तो मनीष भाई बोला वो नेचुरल है, गाड़ी हीट होने के बाद इतना कंटिन्यूस रनिंग के बाद आवाज़ आता है, और ऊपर से आपका बाइक का किलोमीटर्स भी ऑलमोस्ट 40,000 के आसपास हो गया है, तो थोड़ा बहुत तो आवाज़ आएगा, वो कुछ इतना बड़ा इशू नहीं है। तो ये एक ही प्रॉब्लम आया है जो है टैपेड का, और वो भी टैपेड सेटिंग होता है, बड़ा इशू नहीं इसमें कुछ। तो एक जनरल सर्विस होगी अभी पूरी बाइक की और टैपेड सेटिंग होगा। बाइक वॉश कर नहीं पाएंगे मनीष भाई, बाइक वॉश करके मतलब ही नहीं है। मतलब ही नहीं है। हम लोग ने सोचा था, मनीष भाई को बोला था मैं बाइक वॉश करके आऊँगा, मगर बाइक वॉश करने का मतलब ही नहीं है, गाड़ी खराब ही होएगी। तो उससे अच्छा ऐसे अभी सर्विस कर लेते हैं। तो आफ्टर 20 मिनट्स अभी मनीष ने हमारा सिम्बा को लिया है अंदर, क्योंकि बाइक में चला के आया था दलसर से यहाँ तक, तो वो गर्म था। और टैपेड सेटिंग होता है ठंडे इंजन पे, बराबर ना मनीष? तो ठंडे इंजन के ऊपर अभी टैपेड सेटिंग होगी पहले, और उसके बाद होगी सर्विसिंग। मनीष भाई चालू है भाई, टैपिड का कवर खोल रहा हूँ। ओके, टैपिड सेटिंग करना है, देखते सवाल लूज है। बट गर्म होने के बाद ही आवाज आता है। तो अभी फॉल्ट आपको पता चलेगा क्या है क्या नहीं है। गाड़ी जब गर्म होती है ना, हाँ तो वाल जो है ना इंक्रीज होता है, बराबर। तो उसके हिसाब से देखना पड़ता है कि कौन सा लूज हो रहा है। ओके, एग्जॉस्ट वाल्व का टैपेड लूज हो रहा है,
ओके, एग्जॉस्ट वॉल का टैपेट लूज हो रहा है फिर। मारेंगे। ओके, तो प्रॉब्लम मिल गया हमें। एग्जॉस्ट वॉल जो रहता है ना, उसका जो टैपेट है उसका सेटिंग मतलब हल्का सा लूज हो गया है वो। तो ये वो टूल है जिससे गेज हमारा जो टैपेट का रहता है उसके हिसाब से, इसके हिसाब से टाइट होगा। इसके ऊपर कुछ फिगर्स लिखे होते हैं, तो वो फिगर्स के हिसाब से ये लोग को कैलकुलेशन बराबर पता रहता है, तो वो गैप को उस हिसाब से गेज को टाइट किया जाता है। एकदम साइलेंट हो गया बाइक अभी, एकदम साइलेंट, बहुत ही कम हो गया आवाज़। मतलब मनीष भाई बोल रहे वॉल जो रहता है ना, इतना किलोमीटर हो, मनीष भाई का फैन है ना ऑलरेडी मेरा बालों का तो वॉल जो होता है ना उसका जो ओ रिंग रहता है ना, वॉल ऊपर नीचे हो के वो जो हेड की तरफ ही ये करते हैं ना, वो जो हेड की तरफ बैंग होता है ना, तभी वो टैपेट जो रहता है ना वो लूज होता ही है। तो वही टैपेट सेटिंग करना, और ये कॉमन चीज़ है, बोलते हैं ये कोई बड़ा इशू नहीं, ये हर एक बाइक, ये हर एक गाड़ी में आता रहेगा, इससे कुछ बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। और ये बहुत टाइम टू टाइम करेंगे अपन, तो अभी मेरे को नहीं लगता है जल्दी आएगा। अभी 40,000 किलोमीटर चलने के लिए तो अब तक हुआ नहीं था प्रॉब्लम, तो ये पहली बार प्रॉब्लम हुआ है। नॉट बैड, वेल मेंटेन्ड। ऐसे वेल मेंटेन रखोगे तो इशू कुछ नहीं आता है लॉन्ग राइड जाके भी। मतलब मनीष भी वही बोल रहा था कि इतना लंबा राइड करके आए आप और गाड़ी में कुछ भी काम नहीं है, सिर्फ सर्विसिंग करना है आपको और ये टैपेट सेटिंग, दैट्स इट। पीछे का सस्पेंशन थोड़ा हार्ड हो गया है, पर वो 40,000 प्रॉपर हो जाएंगे, मतलब और 2,000 किलोमीटर के बाद में पीछे का सस्पेंशन भी चेंज कर दूंगा। ये हमारे एयर फिल्टर का कंडीशन देखो, मतलब एयर फिल्टर भी अभी भी अच्छा है, थोड़ा साफ करना पड़ेगा इसको, और नॉट बैड, स्पंज भी क्लीन है। तो फाइनली एयर फिल्टर साफ हो गया हमारा। अभी क्या बचा है, ऑयल चेंज, प्लग साफ करना है और ब्रेक्स ना, और ब्रेक्स रेडी टू गो। डिक्की में इतना सामान है ना, केदारनाथ से आने के बाद मैंने वो सामान निकाला भी नहीं था, आप देख सकते हो देखो। तो वो भी अभी घर पे जाके सब ऊपर डंप कर दूंगा, लिटरली डंप कर दूंगा। और इसमें बहुत से चीज़ें ऐसे हैं जो मैं राइड के पहले मनीष से लेके गया था, एक्स्ट्रा स्पेयर पार्ट्स, रिलेज और वो सब चीज़ें, तो वो भी मुझे मनीष भाई को रिटर्न करने हैं, तो वो भी मैं अभी उनको रिटर्न कर दूंगा। तो ये है अपना ऑयल का कंडीशन, आप देख लो ध्यान से। छोड़ दो इधर, अभी कर देता हूँ। मनीष भाई धूप में लाओ ना। मनीष भाई बोल रहे हैं कि ये कुछ ज़्यादा ही किलोमीटर चल गए, मतलब हाँ हम लोग ने कुछ ज़्यादा ही किलोमीटर चला, क्या बोलते हैं? 3,000 के आसपास चला है। 3,000 के आसपास, 2800 किलोमीटर के आसपास तो चली गया। ये पहली बार रिकॉर्ड रहेगा कि विदाउट सर्विसिंग हम लोग ने इतना बाइक चलाया। मनीष भाई की कृपा, मनीष भाई 2 हफ्ते से टंगा रहे थे हम लोग को। एवरी टाइम जब भी मैं सर्विस करता था तभी मैं सुजुकी का ही ऑयल डालता था, तो यही वो ऑयल है जो हमेशा मैं डालता हूँ। मगर इस बार लॉन्ग राइड पे हम लोग जा रहे थे तो मैंने डाला था मोटुल। तो इश्यू ऐसा हो गया कि मोटुल बहुत ही अच्छा कंपनी है, ये लोग का ऑयल बहुत अच्छा होता है, मगर मुझे परफॉर्मेंस में मज़ा नहीं आया, इसलिए मैंने सोचा फिर से हम लोग सुजुकी का ही ऑयल डालेंगे। तो मैं भी आप लोगों को सजेस्ट करता हूँ कि सुजुकी बर्गमैन हो, एक्सेस हो, एविनेस हो, या कोई भी ऐसी बाइक हो सुजुकी की, तो मैं सजेस्ट करूँगा सुजुकी का ही ऑयल डालो, बहुत अच्छा है। और उसका 700 ml का पूरा पैक आता है, तो उसमें से 650 ml हम लोग को डालना पड़ता है, तो बहुत इजी होता है डालने के लिए। ये ऑलरेडी 1 लीटर का है, तो इसमें से 650 ml डालेंगे और थोड़ा बच जाता है, वो बच के बहुत टाइम लग जाता है पूरा 1 गैलन भरने के लिए। तो बेटर मैं तो सजेस्ट करूँगा सुजुकी का ही ऑयल डालो। तो फाइनली सर्विस हो गया, मनीष भाई जा रहे हैं टेस्ट राइड के लिए, तो टेस्ट राइड होगी अभी और उसके बाद फिर मैं जाऊंगा। सुपर स्मूथ, बहुत ही अच्छा लग रहा है। अभी ऑयल चेंज हुआ, सर्विस हुआ ना, बहुत स्मूथ हो गया बाइक, मज़ा आ रहा है। क्या बोलते हैं?
क्रॉसिंग हो गया, मैं तो बोलता हूँ। हाँ, चलो फिर मानसून राइड पे। मानसून राइड पे जाना है। चलो लेट्स गो। चलो बता दो मानसून पे रुक। निकलते हैं घर की तरफ। और बहुत ही इम्पोर्टेंट बात आपको बतानी थी। सिमी, तू मुझे बोल रहा था हमें जाना है मानसून राइड। मानसून राइड जाना है। आप लोगों को भी चाहिए मैं मानसून राइड जाऊँ। तो इसके पहले ये क्लिप देखो आप, तब आपको पता चलेगा हमारे महाराष्ट्र में क्या होता है और क्या नहीं होता है ऐसे लोगों के कारण। Terrifying incident happened in Pune. In Pune's Tamhini Ghat, tragedy struck as a man identified as a trek leader was swept away by powerful waters. तो दोस्तों देख लिया आपने, ये होती है लापरवाही का नतीजा। क्या मिला ये लोग को ये सब करके? मौत। क्यों नेचर के साथ खिलवाड़ करने का? ये सबसे पहला क्वेश्चन है मेरा। मैं इतनी साल इतने जगह घूमता हूँ, हर टाइम मैं सोचता हूँ कि अगले साल मानसून राइड करूँगा, अगले साल मानसून राइड करूँगा। ये करते करते 4 से 5 साल निकल गए, मगर मानसून राइड कुछ हम लोग कर नहीं पाए। हर मानसून में महाराष्ट्र में ये ऐसा कुछ इंसिडेंट्स होते हैं, और इस बार तो प्री मानसून में ये सब इंसिडेंट्स हो गए। मतलब सोचो कितना गलत कर रहे हैं लोग हमारे। अरे नेचर है, वो नेचर को एंजॉय करो, उसको दूर से फील करो। नेचर के साथ किधर खेलने जाते देखा। बट ऐसे लोगों के कारण हमारा महाराष्ट्र का जितना भी टूरिज्म स्पॉट है, वाटरफॉल, डैम, लेक, XYZ जो भी है, फॉरेस्ट, ये सब बंद हो जाते हैं ऐसे लोगों के कारण। क्यों? क्योंकि ये लोग आते हैं, ऐसे फालतूगिरी करते हैं, जान गंवाते हैं। उसके कारण रेस्क्यू टीम, फैमिली, फ्रेंड्स, पुलिस, हर एक चीज़, कोई ऐसा डिपार्टमेंट नहीं जो परेशान नहीं होता है ये लोग के कारण। मतलब पागल है ये लोग, सच में मुझे पागल ही लगते हैं जो नेचर के साथ ऐसा खेल करते हैं। और अपना लाइफ का तो वो लोग को ख्याल ही नहीं है। एक तो पूरी फैमिली आपने देखी लोनावाला का, वो पूरा फैमिली, मतलब कहाँ जाते ये सीनियर सिटीजन्स हो गए, मम्मी डैडी पेरेंट्स कहाँ गए? बच्चे तो बच्चे छोड़ो, पेरेंट्स भी क्या बोलने का। जुलाई आ गया, मानसून चालू हो गया, वाटरफॉल चालू हो गए, वाटरफॉल बंद हो गए। अब गवर्नमेंट ने उसके ऊपर बैंड लगा दिया। अब डायरेक्ट खुलेगा हर एक टूरिज्म स्पॉट सितंबर में। और मैं नहीं चाहता हूँ कि चोरी छुपे जाऊँ, ट्रैक करूँ, गपचुप से जाऊँ, यहाँ से कूद के जाऊँ, वहाँ से कूद के जाऊँ, लॉ को ब्रेक करूँ और ऐसे व्लॉग बनाओ। जो मेरा व्लॉग देखेंगे वो लोग भी वही कोशिश करेंगे। कोई सेंस नहीं बनता है। यस, बट मैं मानसून राइड करूँगा और कुछ अलग कंटेंट के साथ। और वो कंटेंट जो रहेगा ना, वो आपको बहुत मज़ा आएगा। मोटो व्लॉगिंग भी होगी, नाइट स्टे भी होगा, हर एक चीज़ होगा। आप लोग बहुत एंजॉय करोगे। तो दोस्तों यही मुझे बोलना है, अपनी लाइफ हमें खुद को संभालनी पड़ती है। तो नेचर के साथ प्लीज़ खेलिए मत। नेचर इज़ नॉट अ टॉय। ऐसा खिलौना नहीं है कि आप जाके उसके साथ खेल रहे हो और शाम को फिर से आ रहे हो। कुछ भी हो सकता है कभी भी, वेन एवर यू कैंट इवन थिंक ऑल्सो, कि आप सोच भी नहीं सकते हो कि नेचर आपके साथ फ्रैक्शन ऑफ सेकेंड्स में, मिनट्स में क्या कर सकता है। सो बेटर अपना सेफ्टी अच्छे से रखो, नेचर के पास जाओ, नेचर को दूर से एंजॉय करो, खाओ वहाँ पे। और आजकल तो नया फैशन है खाना लेके जाने का, ड्रिंक्स लेके जाने का, वेफर्स लेके जाने का, और इतना सारा वज़न उठा के लेके जाने का। मगर खाली पॉलीथीन बैग्स, वेफर्स के पैकेट, खाली ब्रिसलरी के पानी, बियर के बोतल, विस्की के बोतल, विस्की के ग्लास, ये खाली ग्लास ये लोग को उठा के फिर से लाने के लिए जान पे आता है। भाई साफ रखो। नेचर इसके कारण ही चेंज हो रहा है। ग्लोबल वार्मिंग यही सब चीज़ों के कारण हो रहा है। तो ज़रा हमारे अर्थ को जो इतनी सुंदर है उसको संभालो। क्या बोलते हैं सिबी, बराबर कि नहीं? कितना गलत करता है पब्लिक, देखना हर जगह सेम चीज़ मैंने उत्तराखंड में देखी। जिधर भी केदारनाथ का मंदिर था, हर एक जगह, हर बाजू में, हर जगह पे कचरा था। क्या मतलब है ऐसे तीर्थ स्थानों पे भी? गलती वो ट्रस्ट की भी नहीं बोल सकता हूँ मैं। वो लोग कितने आदमी लोग लगाएंगे काम करने के लिए, साफ सफाई करने का। हमें खुद को अलर्ट होना पड़ेगा, खुद को अच्छे से रखना पड़ेगा, हमारा आजू बाजू का एनवायरनमेंट। बस यही मैं कहना चाहता हूँ।
सो फाइनली सर्विसिंग करके हम लोग घर पहुंच गए। बीच में बारिश चालू हो गई। मैंने मोटो व्लॉगिंग सेटअप वाटरप्रूफ अब तक नहीं किया है। बहुत सा रिसर्च चल रहा है, सब लोग ब्लू टेक और ये सब लगा के कर रहे हैं, मगर मैं कुछ अलग ट्राई करना चाहता हूँ। होप बेस्ट, वो अगले ब्लॉग में कभी ना कभी पता चल जाएगा आपको। बहुत ही बढ़िया सर्विस हो गई है। ओनली 700 रुपीज़। मनीष तो हमेशा सस्ते में ही करता है, खास मेरे लिए हो सकता है ऐसा, बट आप अगर शोरूम में जाओगे ना तो ये बिल 101% आपको 1100 1000 ऐसा आएगा ही आएगा, क्योंकि वो लोग का चार्जेस टैक्स और ये सब लगता है। बट मैं मनीष से बाइक इसलिए सर्विस करता हूँ क्योंकि डे 1 जो मेरा फर्स्ट सर्विस था तब से शोरूम में मनीष ही मेरा बाइक सर्विस करता रहा, और मनीष ने अभी खुद का वर्कशॉप चालू किया है, इसलिए मैं वहाँ पे देता हूँ। सर्विस रिकॉर्ड का मुझे तो ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं बॉगमैन को अपना सिम्बा को सेल तो करने नहीं वाला हूँ कि मुझे सर्विस रिकॉर्ड की ज़रूरत है। और हर व्लॉग में सर्विसिंग का तो मेरा आता ही है, तो मुझे पता है मेरे को कब सर्विस किया है, क्या डाला है, क्या नहीं डाला है, तो मेरे व्लॉग्स में वो सब है। तो बॉटम लाइन ऐसा है कि आप लोगों को पता चला मानसून राइड हम लोग क्यों नहीं कर पा रहे, यही सब रीजंस है, इसलिए मानसून राइड नहीं हो पा रही है। बट नया कुछ कंटेंट है मेरे पास, वो कंटेंट मैं जल्दी शुरू करने वाला हूँ। बस ये ऑफिस के काम से मुझे टाइम नहीं मिल रहा हूँ। ये पहला संडे है आफ्टर केदारनाथ जो मैंने घर पे अच्छे से स्पेंड किया है, और मनीष के पास जाके सिम्बा का सर्विसिंग किया है। मुझे बिल्कुल भी लीव नहीं मिल रही थी, क्योंकि वर्कलोड बहुत बढ़ गया है। तो दोस्तों, काम तो चलते रहेगा, राइड्स के लिए प्लान होते रहेंगे, और कुछ प्लान कैंसिल भी होंगे, कुछ प्लान हम लोग अच्छे से कर भी पाएंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं ऐसे आने वाले वीडियोस में। तब तक के लिए बी विद मी ऑन द राइड ऑफ ड्रीम्स। होप आप लोगों को ये व्लॉग में बहुत ही अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला रहेगा रिलेटेड टू आवर इंजन टैपेड जो नॉइस करता है। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक, एक शेयर और एक कमेंट तो बनता है। और अगर आप लोग चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू सो मच। कीप सपोर्टिंग, कीप लविंग। बाय बाय।